दोस्तों इस झोपड़ी के अंदर कोई भी जाता है तो उसे कुछ न कुछ मिल जाता है। अब ये लड़की ये सब देखकर ये भी झोपड़ी के अंदर जाती है तो उसे बहुत ही महंगे कपड़े मिल जाते हैं। अब ये महंगे कपड़े देखकर ये लड़की बहुत ही खुश हो जाती है और खुशी खुशी अपने घर चली जाती है। लेकिन उसके पास ही एक लड़का ये सब देख रहा होता है। ये भी लड़का इस झोपड़ी के अंदर जाता है तो इसे बहुत ही महंगे लैपटॉप और एक नए हेडफोन मिल जाते हैं। अब ये लड़का बहुत ही खुश हो जाता है और खुशी के मारे ये भी घर जाने लगता है। अब नए लैपटॉप और हेडफोन को देखकर एक मोटरसाइकिल वाले बहुत ही चौंक जाते हैं। तभी इस लैपटॉप वाले लड़के को रास्ते में एक लड़की मिलती है जिसे लेकर ये झोपड़ी के अंदर आ जाता है और झोपड़ी से जैसी बाहर आता है तो उसे भी एक नए कपड़े मिल जाते हैं। अब ये मोटरसाइकिल वाला बहुत ही खुश हो जाता है और अपना मोटरसाइकिल लेकर उस झोपड़ी के अंदर जाने लगता है। दोस्तों अब इस मोटरसाइकिल वाला के साथ कुछ ऐसा हो जाता है जिसे देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन यार उससे पहले अगर आप भी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते हो आप पर भी मां सरस्वती का आशीर्वाद बना रहेगा। तो गाइस आज सरस्वती पूजा है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ही लेना, क्या पता आज आपका भाग्य चमक जाए। अब फाइलिए बंदा जैसी मोटरसाइकिल लेकर इस झोपड़ी के अंदर जाता है तो ये